दोस्तों, आपको बड़े से बड़ा डॉक्टर भी ये नहीं बताएगा कि आप बस एक मिट्टी के दिए को गैस के ऊपर गरम कर कर उसमें थोड़ा सा देसी घी, आधा नींबू का रस और थोड़ा सा सेंधा नमक को इसमें डालकर और इन्हें हल्का गरम कर कर और इसे एक चम्मच में निकाल कर अगर आप इसे हफ्ते में बस एक बार पिएंगे तो इससे चाहे आपका कितना भी पुराना आपका खांसी हो, गले में खराश हो या हमेशा नाक जाम रहता हो, इसे पीने से आपकी ये सारी प्रॉब्लम आसानी से दूर हो जाएगी।